Jury, Honourable CM. Honourable Speaker, sir, with profound grief, I rise to inform the August House of the sudden and untimely demise of General Bipin Rawat, his wife, Madhulika Ji, and 11 other armed forces personnel in a tragic helicopter crash on the 8th of December 2021 in Kunur, Tamil Nadu. General Bipin Rawat was born in Pauri, present-day Uttarakhand, on the 16th of March 1958. He was commissioned into the 5th Battalion of the 11th Gurkha Rifles on the 16th of December 1978 and went on to become the 26th Chief of the Indian Army and later served as the first Chief of Defence Staff of the Indian Armed Forces. He had an extremely distinguished career of over four decades of selfless service marked by exceptional gallantry. He was conferred with the Parma Vishesh Seva Medal, Ati Vishesh Seva Medal, and many prestigious awards. He expired on the 8th of December 2021 at the age of 63. Sir, the sad demise of General Rawat and all 11 other armed forces personnel is an irreparable loss to the nation. Their outstanding service to our nation will always be remembered. I therefore request you, sir, to kindly convey our sincere condolences to the members of the bereaved families. Thank you, Honourable Speaker, sir. Honourable Member Sri Vishwanathan Shetty, in place Honourable Sri Mohan Chandra Majhi, Chief Whip, BJP. Bachaswati Mahoday, Aji, Mannyavara Mukhyamantri, Jo Abhichari Prastav, ये पवित्र ग्रह रे आनी छंती मु तांको पूर्ण मात्रा रे समर्थन करू छी बड़ दुर्भाग्यर कथा स्वर्गत जनरल बिपिन लक्ष्मण सिंह रावत जे कि भारत रे पूर्वतन प्रथम मुख्य सेना अधिकारी एवं तांकर पत्नी स्वर्गत मधुलिका रावत एवं भारतीय सेना बाहिनी रो अन्य 11 जन सेना अधिकारी जो माने कि गतकाली तमिलनाडुर कुनूर अंचल जिते बड़े एक कार्यक्रम को जाऊले एक दुर्भाग्यजनक भाव हेलिकॉप्टर दुर्घटना जनित तांकर जो मृत्यु होती मु मो दल तरफ रु गभीर दुख प्रकाश करुछि विशेष करी स्वर्गत जनरल बिपिन लक्ष्मण सिंह रावत जिकि 16/3/1958 रिख उत्तराखंडर परिठारे जन्मग्रहण करिथिले एवं सीए परवर्ती समय रे भारतर सेना बाहिनी रे योगदान करिथिले एवं दीर्घ लंबा समय धरिकरी भारतर सेवारे नियोजित होई भारत पई जेबडी भावरे साहसिक पदक्षेप नै भारतर सेना बाहिनी को शक्ति जोगे थिले निश्चित भाव एक भारतवासी केबे तांकु भूली पारिबे नाही। से पूर्वतन प्रथम सेना अधिकारी थिले एवं दीर्घ 4 दशंधि धरी भारतीय सेना बाहिनी रे जते बेले निस्वार्थ प्रभाव रे सेवा देबा एवं सेही सेवा भितरे तांकु भारत सरकार तरफ रु परम विशिष्ट सेवा पदक और अति विशिष्ट सेवा पदक प्राप्त तांकु हेइथिला एवं ता सहित मध्य बहु पुरस्कार से सम्मानित हेइथिले 63 वर्ष बयस रे एक वायुसेना हेलिकॉप्टर रे जो गतकाली दुर्घटना रे तांकर प्राण जाइछि मु तांकर ए एभली एक दुखद घटना रे मु गभीर
दुख प्रकाश करुछि एवं तांकर सहित तांकर पत्नी स्वर्गत मधुलिका राउत से मध्य तांकर सहित तांकर मध्य प्राणहानि घटिछि तांकर दुखरे मध्य मु गभीर दुख प्रकाश करुछि एवं तांकर सहित सेही हेलिकॉप्टर रे 11 जन जो सेना अधिकारी थिले सेमानंकर मध्य दुखद प्राणहानि होइछि एभली एक दुखद परिवेश एवं परिस्थिति भितर निश्चित भाव रे गृह आज संवेदना जनवा अति जरूरी एवं यह निश्चित भाव आम समस्त जनाऊँ मु दल तरफ स्वर्गत जनरल विपिन लक्ष्मण सिंह राउत एवं तांको परिवार को एवं जो सेना अधिकारी जो 11 जन छथि तांको परिवार वर्ग को आम दल तरफ ये शोक श्रद्धांजलि जन आपण माध्यम रे मु निवेदन करुछि तांकर आत्मार सद्गति हेबा सहित तांको परिवार उत्तरोत्तर कामना एवं प्रार्थना करी मोर शोक कथा को ये शेष कर धन्यवाद। अनर मेम्बर श्री नरसिंह मिश्र लीडर कांग्रेस पार्टी। Honorable Speaker, sir, I join the Leader of the House and the Honorable Chief Minister of Odisha in mourning the sad demise of late General Bipin Lakhman Singh Rawat, his wife, and 11 others. Death of late Rawat is a great loss to the country. And his death by crossing of the chopper indicates a serious failure somewhere or a part of the conspiracy. If this could happen to the chief of the defense force appointed for the first time in India, naturally a question arises, how safe we are. Sir, I, on behalf of my party, myself, will request you to send our condolence to the Government of India and the bereaved family. Thank you, sir. Honorable Member Sri Lakhana Munda, Communist Party, Marxwadi. बाचस्पति महोदय ए गृह मुख्यमंत्री जो शोक प्रस्ताव आनी पूर्ण मात्र समर्थन करगत जनरल विपिन लक्ष्मण सिंह राउत भारतर पूर्वतन प्रथम मुख्य सेना अधिकारी तांकर पत्नी स्वर्गत मधुलिका राउत एवं भारतीय सेना बाहन अन्य 11 जन अधिकारी तांकर हेलिकॉप्टर ये दुर्घटना घटी मृत्युवरण करारिख 16/3/1958 तारीख दिन उत्तराखंड पोहर ठारे जन्मग्रहण पूर्वतन प्रथम मुख्य सेना अधिकारी दीर्घ 4 दशंधि धरी भारतीय सेना बाहन निस्वार्थपर सेवा परम विशिष्ट सेवा पदक अति विशिष्ट सेवा पदक प्राप्त बहु पुरस्कार सम्मान सम्मानित 8/12/2001 दिन 63 वर्ष बयस एक वायुसेना हेलिकॉप्टर रो दुर्घटन प्राणवणी देखते एणु सर तांकर शोक संतप्त परिवार को मो तरफ एवं आम पार्टी तरफ समवेदना जाना निवेदन कली। जगन्नाथ भूमि उड़ीसा प्रदेश ये गृह नेता उड़ीसार प्रिय मुख्यमंत्री आदरणीय श्रीयुक्त नवीन पटनायक विरोधी दल भारतीय जनता पार्टी
नेतृमंडली भारतीय कांग्रेस दल नेतृमंडली मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी नेतृमंडली मंत्रिमंडल सदस्य सदस्यवृंद विजु जनता दल भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दल सीपीएम दल निर्वाचित प्रतिनिधि भाई भौनी माने गत काली भारत वर्षरे एक दुखमय घटना घटी भारत वायुसेनार एक हेलिकॉप्टर तमिलनाडु नीलगिरी जिले में दुर्घटनाग्रस्त होती से भारत 13 जन वरिष्ठ जवान मृत्यु बरण करिवार खबर सारा विश्व व्यापी जाइछि एवं सही मर्मरे भारत ये स्वर्गत जनरल बिपिन लखन सिंह रावत आउ तांका पत्नी श्रीमती मधुलिका रावत मध्य अंतर्भुक्त आज से नहीं माननीय मुख्यमंत्री गौर नेता एक प्रस्ताव आगत करते स्वर्गत जनरल बिपिन लखन सिंह रावत 16/3/1958 तारीख दिन उत्तराखंडर पौरी ठारे जन्मग्रहण करते से भारत प्रथम मुख्य सेना अधिकारी भाव में भारतीय सेना बाहन निस्वार्थपर सेवा करते से चारि दशंधि सेवा समय परम विशिष्ट सेवा पदक और अति विशिष्ट सेवा पदक और बहु पुरस्कार सम्मान सम्मानित होते स्वर्गत जनरल बिपिन लखन सिंह रावत भारत पूर्वतन प्रथम मुख्य सेना अधिकारी और तांकर पत्नी स्वर्गत मधुलिका रावत एवं भारत सेना बाहन अन्य 11 जन अधिकारी गत काली 8/12/2021 तारीख दिन वायुसेना हेलिकॉप्टर दुर्घटन प्राणबली दिवंगत प्रतिभा उद्देश्य माननीय मुख्यमंत्री तथा गृह नेता जो शोक प्रस्ताव आगत करते मुति सहित सहमत से ही अमर आत्मा प्रति मु मोर भक्तिपूर्ण श्रद्धांजलि ज्ञापन करछी दिवंगत मानक शोक संत परिवार वर्ग को गृह संवेदना जन दिजो आसतु आम से अमर आत्मा मान स्वर्गति निम्ते एक मिनट नीरव प्रार्थना करवा घोषणा स्वर्गत जनरल बिपिन लखन सिंह रावत भारत पूर्वतन प्रधान मुख्य सेना अधिकारी तांकर पत्नी स्वर्गत मधुलिका रावत एवं भारतीय सेना बाहन अन्य 11 जन अधिकारी मानक वियोग आज गृह जो शोक प्रस्ताव आगत करागला सेमानक अमर आत्मा प्रति श्रद्धांजलि जनाई मु घोषणा करूछि जे तांका समानार्थे आज गृहर प्रथमार्धरे कौन सी कार्य संपादन आजपाई बनिर्दिष्ट प्रश्नोत्तर गुड़िक गृह उपस्थापित हला बोली धरी निजी तेणु ये गृहर कार्य अपराह 4 घंटिका पर्यंत मुलतवी रहा।